अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बेलारस MTZ 50 फॉर सेल। इधर भी करने तो मालकन फ़ोन नंबर ही देने तो उनकी कीमत ही दसने हैं जी। कंडीशन थोड़ी अखी ने सामने पई है जी। मॉडल 1999 है जी। साफ सुथरी गड्डी है जी। शो तो नज़र मार सकते हो जी। शो पॉइंट आप बना लवे है किन्ने पॉइंट पाइए। जेनुअन पिया है, किल काबले तो बिल्कुल जेनुअन है। इंजन वगैरह होया है, बाकी हर चीज़ स्टैंडर्ड तक खलोती है जी। तो कैबन वगैरह तो नज़र मार सकते होते आप, बाकी सारी चैसी कलर वगैरह तो नज़र मार सकते हो। शो चंगी पई है मॉडल के हिसाब नाल। आ कैबन लग गया जी, अच्छा कैबन लग गया जी। साफ सुथरी गड्डी है, देख सकते हो जी। कैबन बेहतरीन है जी। टायर तो नज़र मार सकते हो, टायर चंगे खलोते हैं। 14-15 पॉइंट टायर खलोते हैं। बैटरी देख सकते हो, बैटरी साइड तो रखी गई है। सेल्फ स्टार्ट गड्डी है जी, कोई धक्का वगैरह नहीं है। तो लास्ट में हम आपको प्राइस बताएंगे, मालकाना नंबर तो देने देंगे हैं जी। बाकी देख लो सीट वगैरह नज़र मार सकते सीटां ते भी। माड़ी गाड़ियां ते नज़र मार ले, माड़ी गाड़ी चंगे पैन, कोई वेल्ड वगैरह नहीं हुए, ओरिजिनल पैन जी। जेल हालत ही पैन जी। टायर साफ सुथरे हैं, रिम भी साफ सुथरे हैं, कोई वेल्ड वगैरह नहीं होया क्या, देख सकते हो जी। तो बाकी बैक हिस्सा चलने तो बैक हिस्से तो नज़र मार लो, बैक हिस्सा किदा ना पिया जी। तो माड़ी गाड़ियां देख सकते हो, बैक लाइट शाइट लगी हुई हैं माड़ी गाड़ियां ते। तो नंबर ही भाजी लगो है ने, मुबारक ने नंबर लगो है ने। OXC 100 167 1678 नंबर ही ने जी। तो बाकी बैक नज़र मार सकते हो, टॉप लिंक खलोती है जी। हिच वगैरह इनू कहीं नहीं लगी हुई। तो बाकी देख लिया जी सारा कंडीशन है। अब फ्रंट तो लोग देख लिया जी, फ्रंट तो लोग इदा दी है जी। तो बाकी आ दूसरे मणे देख सकते हो जी। टायर शायर चंगे पाए जी, फ्रंट ही तो बैक ही। रिम देख सकते हो, रिम भी चंगे पाए जी। 1999 मॉडल है, साफ सुथरी गड्डी है जी, जेन्युइन पई है जी। तो बाकी अच्छे से कलर वगैरह देख सकते हो जी, किदा दा पिया है। देख लिया जी। धुत वगैरह तो देख लो। तो दूसरी साइड तो कैबन वगैरह तो नज़र मार सकते हो। ऐसे वगैरह तो नज़र मार लो जी, टायर दूसरे तो नज़र मार लो जी। देख लो हिस्सा वगैरह बिल्कुल ठीक ठाक पिया जी। तो डिमांड की गल की जाए तो डिमांड है 13 लाख रुपया जी। तो मालका का नंबर तो डिस्क्रिप्शन ही दे दिसा जी। मौके ते जाके आप वादा घाटा कर लवे जी। सारा काम है ट्रैक्टर तो दिखाना, लैना न लैना थोड़े अपने नसीब में च जी। तो साड़ी मेहनत अगर चंगी लगे तो वीडियो लाइक कर दियो जी, बड़ी मेहरबानी। मिलते हैं किसी और वीडियो च। अल्लाह हाफिज़।